Okay, now welcome all the participants and resource person of today, of second day of this National Physics Lecture Series 2021. Today our resource person is Dr. Mrityunjay Sharma sir. Let me introduce our resource person. Dr. Mrityunjay Sharma sir did his MSc from G.B. Pant University, Pantnagar, and his PhD from University of Delhi. He has 20 years of teaching experience. Dr. Sharma is recipient of various scholarships during Masters and PhD program. And to his credit, there are 40 research publications in national and international repute. He has authorized 8 textbooks. He is a referee in International Journal of Theoretical and Applied Sciences. Dr. Mrityunjay Sharma has served as expert resource person in various conferences and seminars. He received various awards for excellence in the field of education and research. And last year, he was awarded by a prestigious award, that is Teacher of the Year. The topic of the talk is linear accelerator cyclotron. This is a very important topic for today, and I hope that students will enjoy this talk. With these remarks, I would like to invite Dr. Mrityunjay Sharma sir. Please, sir. Thank you, sir. First of all, I would like to thank to Dr. Mahipal Singh, the organizer of this lecture series, for giving me the opportunity to present the something about against you about particle accelerators. Since some of my students have joined this lecture series also, so it would be better to give a brief introduction of Dr. Mahipal Singh before starting my lecture. So Dr. Mahipal Singh has been a brilliant student in his times. He did his MSc and PhD from Pantnagar University. Is my voice is audible? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. So he is a very good researcher, teacher, and writer. He published many research papers in journals of national and international repute. He has presented research papers in many conferences, seminars, etc. He has authored many books. He won many awards for his contribution in research and teaching. He has coordinated some of the research projects also. He has been the district coordinator of UCOST. Or agar hum numbers ki baat kare, to workshop and seminars attended by him is about 60. Training and faculty development programs attended by him is 19. He has published about 37 research papers in various journals. He has published 24 books. The conferences, workshop, and seminars organized by him is 12. He coordinated 2 research projects. He won various awards and honors. The number of awards is 9. He has been participated in various seminars, conferences as an invitee. His invitee talks are 13. He is also the coordinator of study center of UOU, and many other things. The list is very long. तो डॉक्टर महिपाल सिंह के तो अचीवमेंट्स बहुत ज्यादा हैं। तो ये था ब्रीफ केवल इंट्रोडक्शन था डॉक्टर महिपाल सिंह का। इसके बाद लेट मी स्टार्ट विद माय टॉपिक। सो फॉर दैट आई शुड हैव टू शेयर द स्क्रीन फर्स्ट। सो आई एम शेयरिंग द स्क्रीन माय मोबाइल। आप प्लीज बताएंगे क्या मेरी स्क्रीन क्लियर दिख रही है सबको? यस सर, क्लियर है सर। अच्छा अच्छा,
तो एक्चुअली कल क्या हुआ, कल डॉक्टर जोशी जब लेक्चर दे रही थी तो उन्होंने पीपीटी अपना पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार किया था, तो उनका जब फुल स्क्रीन व्यू करना चाह रही थी तो वो स्क्रीन चेंज नहीं हो रही थी। और तो मैंने क्या किया, पीपीटी को अपने वर्ड फाइल में पहले चेंज किया, सेम पीपीटी को, और वर्ड फाइल में प्रॉब्लम आ रही थी कि जो आपके सिंबल्स हैं मेरे, क्योंकि मैंने सिंबल्स इसमें यूज किए हैं, तो सिंबल्स जो रहे थे वो बार बार चेंज हो रहे थे। दैट्स वाई आई हैव अगेन कन्वर्टेड माई वर्ड फाइल टू पीडीएफ। सो आई एम गोइंग टू प्रेजेंट माई दिस लेक्चर इन द पीडीएफ फॉर्मेट। सो आई थिंक लेट्स स्टार्ट। यस सर। सो द टॉपिक ऑफ माई डिस्कशन इज पार्टिकल एक्सेलेटर। इन दिस टॉपिक आई विल डिस्कस द लीनियर एंड साइक्लिक एक्सेलेटर्स। और डॉक्टर महिपाल ने कहा था कि कल मिक्स आपको यूज करना है हिंदी और इंग्लिश, तो मैं कोशिश करूंगा कि हिंदी में बोलूं और इंग्लिश में आपकी फिजिक्स के टर्म्स यूज करूं। यस सर। तो लीनियर एक्सेलेटर्स, पहले लीनियर एक्सेलेटर्स का मैं कंस्ट्रक्शन, वर्किंग, इनकी क्या जरूरत थी लीनियर एक्सेलेटर्स की, इसे किसने डेवलप किया ये बताऊंगा। उसके बाद साइक्लिक एक्सेलेटर्स को बताऊंगा, और साइक्लिक एक्सेलेटर्स की क्योंकि संख्या ज्यादा है, साइक्लोटोन है, सिंक्रोटोन है, साइक्लोसिंक्रोटोन्स हैं, वेरियस एक्सेट्रा और भी हैं। तो साइक्लिक एक्सेलेटर्स में मैं फर्स्ट साइक्लिक एक्सेलेटर जो डेवलप हुआ था दैट वाज द साइक्लोटोन, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करूंगा। तो लेट्स स्टार्ट विद द लीनियर एक्सेलेटर्स। सो लीनियर एक्सेलेटर इज बेसिकली अ पार्टिकल एक्सेलेटर। इनफैक्ट साइक्लिक एक्सेलेटर, लीनियर एक्सेलेटर्स, ऑल द एक्सेलेटर्स आर पार्टिकल एक्सेलेटर्स। दे आर यूज्ड टू एक्सेलेट पार्टिकल्स। तो पार्टिकल्स के जो पार्टिकल्स हैं, वेरियस पार्टिकल्स लाइक इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, अल्फा पार्टिकल्स एटसेट्रा, या सम आयंस, तो इन आयंस को एक्सेलेट करने की आवश्यकता क्यों पड़ी? आपने देखा होगा जितने भी एटॉमिक और सब एटॉमिक पार्टिकल्स का स्ट्रक्चर का डिस्कवरी हुई है, स्ट्रक्चर के बारे में जो एक्सपेरिमेंट किए गए हैं, या न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर के बारे में जितने भी एक्सपेरिमेंट किए गए हैं, वो सारे एक्सपेरिमेंट्स जो थे वो सब एक्सपेरिमेंट्स स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट्स थे। और स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट्स में हम क्या करते हैं, स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट्स में हम हाई एनर्जी पार्टिकल्स को, जिन्हें कि प्रोजेक्टाइल्स कहते हैं, एक टारगेट पे हिट करते हैं। तो हम उस स्ट्रक्चर पे हिट करते हैं या उस स्ट्रक्चर से इंटरेक्ट करवाते हैं हाई एनर्जी पार्टिकल को, जिस स्ट्रक्चर का के बारे में हमें जानना होता है। तो देयर आर वेरियस नेचुरली अकरिंग पार्टिकल्स, सपोज अल्फा पार्टिकल्स, बीटा पार्टिकल्स, ये नेचुरली रेडियोएक्टिव सोर्सेस से निकलते हैं न्यूक्लियस से, तो हम उन्हें भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि रदरफोर्ड ने किया था। रदरफोर्ड ने अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग की थी और एटॉमिक स्ट्रक्चर की क्या किया था के बारे में बताया था। तो रदरफोर्ड अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट बहुत फेमस था, उसने एटॉमिक स्ट्रक्चर्स के इससे डिस्कवर किया था, और उसका आइडिया दिया था, न्यूक्लियस का आइडिया दिया था उसने। लेकिन जब हम न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो हमें ऐसे पार्टिकल्स यूज करने पड़ेंगे जो न्यूक्लियस से इंटरेक्ट करें, यानी कि वो न्यूक्लियर रिएक्शंस को इनिशिएट कर सके। और न्यूक्लियर रिएक्शन को इनिशिएट करने के लिए लो जेड मेटियस, जेड मीन्स एटॉमिक नंबर, तो लो जेड मीन्स जिस जिन एटम्स का एटॉमिक नंबर क्या है, कम है। तो जिन एटम एटम्स का एटॉमिक नंबर कम होगा, मीन्स लो जेड मटेरियल्स जो होंगे उनके न्यूक्लियस में कम प्रोटॉन्स होंगे, और वो अल्फा, सपोज वी वी मेट टू इंसिडेंट एन अल्फा पार्टिकल ऑन सच ए न्यूक्लियस ऑफ लो जेड मटेरियल, तो उस लो जेड मटेरियल में जब हम अल्फा पार्टिकल डालेंगे तो लो जेड मटेरियल में क्योंकि प्रोटॉन्स कम है, यानी टोटल पॉजिटिव चार्ज कम है, सो दैट विल एग्जर्ट ए वेरी स्मॉल रिपल्सिव फोर्स ऑन द अल्फा पार्टिकल। तो अल्फा पार्टिकल पे बहुत कम रिपल्सिव फोर्स लगेगी, और जब रिपल्सिव फोर्स कम लगेगी तो लो एनर्जी अल्फा पार्टिकल भी उस न्यूक्लियस से इंटरेक्ट कर सकता है। लेकिन अगर हम हाई जेड मटेरियल की बात करें तो हाई जेड मटेरियल पार्टिकल्स, हाई जेड मटेरियल्स का जो न्यूक्लियस होते हैं उनमें प्रोटॉन्स की संख्या ज्यादा होगी, और तो उसमें न्यूक्लियर रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए हमें क्या चाहिए, हाई जेड अल्फा पार्टिकल्स चाहिए। तो हाई जेड अल्फा पार्टिकल्स ऑफ एटलीस्ट 13 MeV, ये 13 MeV,
13 MeV, MM is million electron volt, तो 13 MeV या उससे ज्यादा का एनर्जी के अल्फा पार्टिकल्स से हमें न्यूक्लियर को बम्बार्डमेंट करना पड़ेगा, जिससे कि हाई जेड मटेरियल में न्यूक्लियर रिएक्शन स्टार्ट हो सके। तो 13 MV एनर्जी ग्रेटर देन 30 MV आपको चाहिए, MeV चाहिए सपोज। तो इस एनर्जी के पार्टिकल्स को आप नेचुरली तो ऑप्टेन नहीं कर सकते, नेचुरल सोर्सेस से आपने आपको नहीं मिल सकती। सो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको जो नेचुरल नेचुरल में नेचर में जो पार्टिकल्स मिल रहे हैं उन्हें एक्सेलरेट करना पड़ेगा, उनकी एनर्जी को बढ़ाना पड़ेगा। और उनकी एनर्जी को कैसे बढ़ाते हैं, उनकी एनर्जी को बढ़ाते हैं बाय यूजिंग पार्टिकल एक्सेलरेटर्स, उन्हें एक्सेलरेट करेंगे। ये है पार्टिकल एक्सेलरेटर्स यूज करके हम उनकी एनर्जी को बढ़ाएंगे। तो पार्टिकल एक्सेलरेटर्स बेसिकली क्या करते हैं, ये प्रोजेक्टाइज की प्रोजेक्टाइज में जिसे किसी टारगेट पे हिट करते हैं। तो स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में एक टारगेट होता है और एक प्रोजेक्टाइल होता है। तो प्रोजेक्टाइज की एनर्जी को बढ़ाने के लिए पार्टिकल एक्सेलरेटर्स का यूज किया जाता है। सपोज अब एक इलेक्ट्रॉन है, सपोज आई हैव वन इलेक्ट्रॉन, अगर इस इलेक्ट्रॉन को मैं 1 वोल्ट से एक्सेलेट करूं, तो आपको पता है कि इफ अ चार्ज क्यू इज एक्सेलेटेड थ्रू पोटेंशियल डिफरेंस वी वोल्ट, देन द एनर्जी गेन इज क्यू वी। सो इफ वन इलेक्ट्रॉन इज एक्सेलेटेड थ्रू 1 वोल्ट, द एनर्जी गेन विल बी 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इलेक्ट्रॉन को अगर हम 1 वोल्ट से एक्सेलेट करेंगे तो उसका एनर्जी गेन 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा। और सपोज आपको 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी का इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको 100 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस से उसे एक्सेलेट करना पड़ेगा। सपोज आपको 10 KeV एनर्जी का इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो आपको 10 KeV पोटेंशियल डिफरेंस से उस इलेक्ट्रॉन का एक्सेलेट करना पड़ेगा। सपोज आपको 100 MeV का चाहिए, तो 100 MeV पोटेंशियल वोल्ट के पोटेंशियल 100 M वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस से, यानी 100 मिलियन के पोटेंशियल से आपको क्या करना पड़ेगा, उसे एक्सेलेट करना पड़ेगा। लेकिन इतना ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस लगाना, जैसे ये पोटेंशियल डिफरेंस आपने लगाया, प्लस और नेगेटिव माइनस लगाया, यहाँ पर सपोज आपने पोटेंशियल डिफरेंस लगाया किसी सोर्स से, तो ये पॉसिबल नहीं है कि आप इतना ज्यादा 100 KeV या 100 किलो वोल्ट या 100 मिलियन वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस लगा सके। ये एक सिंगल स्टेप में नहीं किया जा सकता, तो सिंगल स्टेप में नहीं किया जा सकता, इसके लिए क्या करते हैं हम, ये है कि दिस मच ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस सेवरल स्टेप्स में लगाया जाता है। पहले एक स्टेप में यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, सपोज आपने लगा दिया 1 KV लगा दिया, फिर पार्टिकल ने इसे जब क्रॉस किया आगे पहुंचा पार्टिकल, तो आपने फिर यहां पे 1 KV लगा दिया, फिर आपने आगे 1 KV लगा दिया। तो इस तरह से आप पोटेंशियल डिफरेंस वेरियस स्टेजेस में लगाते जाएंगे, सेवरल स्टेप्स में लगाते जाएंगे, और हर स्टेप में पार्टिकल एक्सेलरेट होता जाएगा। तो ये स्टेप बाय स्टेप एक्सेलरेशन प्रोसीजर होता है जो कि हम पार्टिकल एक्सेलरेटर्स में यूज करते हैं। So, ये लिखा है, द स्टेप बाई स्टेप एक्सेलेशन कैन बी अचीव बाई टू मैथड्स। इस स्टेप बाई स्टेप एक्सेलेशन मैथड को दो तरह से अचीव कर सकते हैं, एक तो लीनियर एक्सेलेशन से और एक साइक्लिक एक्सेलेशन से। लीनियर एक्सेलेशन मीन्स व्हेन अ पार्टिकल इज मूविंग अलोंग अ लाइन, सो इट इज एक्सेलेटेड लीनियरली, एंड इफ द पार्टिकल इज मूविंग अलोंग अ सर्कल देन इट विल बी एक्सेलेटेड साइक्लिकली। साइक्लिक में एक्सेलेट होगा, साइकिल में एक्सेलेट होगा। तो इन्हीं दोनों लीनियर एक्सेलेशन और साइक्लिक एक्सेलेशन पे बेस्ड एक्सेलेटर्स बनाए गए। तो जो लीनियर एक्सेलेशन मेथड पे बेस्ड एक्सेलेटर्स हैं उन्हें लीनियर एक्सेलेटर्स कहा गया, और जो साइक्लिक एक्सेलेशन मेथड पे बेस्ड एक्सेलेटर्स हैं उन्हें साइक्लिक एक्सेलेटर्स कहा गया। तो लीनियर एक्सेलेटर में पार्टिकल एक लाइन के अलोंग मूव करता रहेगा इस तरह से, और वह स्टेप्स में जगह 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 क्या होता रहेगा, एक्सेलेट होता रहेगा और उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी। साइक्लिक एक्सेलेटर्स में क्या होगा, साइक्लिक एक्सेलेटर्स में वो ऐसे सर्कल में घूमेगा
और हर सर्कल में उसकी एनर्जी बढ़ती जाएगी। डॉक्टर महिपाल प्लीज मुझे कंफर्म करिए कि मेरे स्क्रीन पे जो मैं बना रहा हूँ वो दिख रहा है ना एक बार। यस सर, यस सर, इट इज विजिबल सर, अच्छा, जो मैंने सर्कल्स बनाए दिख रहे हैं ना इस तरह से। बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है एकदम। अच्छा ठीक है सर, ठीक है, ओके। तो ये साइक्लिक एक्सेलरेटर हो जाएंगे। तो इसी तरह से तो सबसे पहले हम लीनियर एक्सेलरेटर्स को डिस्कस करते हैं। लीनियर एक्सेलरेटर्स यानी लीनियर पार्टिकल एक्सेलरेटर्स, तो ये मैं पहले ही बता चुका हूं कि दीज एक्सेलरेटर्स यानी लीनियर एक्सेलरेटर्स एक्सेलरेट अप चार्ज पार्टिकल अलोंग अ लाइन, बिकॉज दीज एक्सेलरेटर्स एक्सेलरेट पार्टिकल अलोंग अ लाइन, दैट्स व्हाई दीज आर समटाइम्स नोन एज लाइनिक। LIN इज टेकन फ्रॉम लीनियर वर्ड एंड AC इज टेकन फ्रॉम एक्सेलरेटर, सो बाई मिक्सिंग लाइन एंड AC दे आर नोन एज लाइनेक्स। और इसमें भी क्या है, आपको स्टेप बाई स्टेप क्या करना है, इसका एक्सेलेशन करना है। तो स्टेप बाई स्टेप एक्सेलेशन कैसे करेंगे आप, बेसिकली आप इसमें क्या करते हैं, पार्टिकल ये मूव कर रहा है, पार्टिकल आप क्या करेंगे इसे एक सिलेंड्रिकल होलो ट्यूब से निकालेंगे, दूसरी सिलेंड्रिकल होलो ट्यूब इसके आगे लगा देंगे, यहां पे लगा देंगे, इस तरह से आप सिलेंड्रिकल होलो ट्यूब्स लगाते जाएंगे इसके पाथ में। और इन ट्यूब्स के गैप्स में जो होगा यानी यहां से लेके यहां तक पार्टिकल क्या होगा, एक्सेलेट होगा, फिर नेक्स्ट ट्यूब के गैप में पार्टिकल एक्सेलेट होगा, इस तरह से बिटवीन द गैप्स पार्टिकल क्या होगा, एक्सेलेट होता जा रहा है। सिंस द कंस्ट्रक्शन ऑफ दीज एक्सेलेटर्स यूजेस द सिलेंड्रिकल ट्यूब्स विच ड्रिफ्ट द इलेक्ट्रॉन्स, दैट्स व्हाई दे आर आल्सो नोन एज ड्रिफ्ट ट्यूब एक्सेलेटर्स, दे आर आल्सो नोन एज ड्रिफ्ट ट्यूब एक्सेलेटर्स। और इनमें क्या होता है लीनियर एक्सेलेटर्स में, इसमें स्टेप बाय स्टेप ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाता है। यह भी अब जब मैं इसका कंस्ट्रक्शन और वर्किंग समझाऊंगा तब आपको और क्लियर हो जाएगा, अभी मैं सब समझाऊंगा आपको ना। वाइड्रो साइंटिस्ट था, आर्ट वाइड्रो, इसने सन 1928 में 1928 में फर्स्ट लीनियर सक्सेसफुल लीनियर पार्टिकल एक्सेलेटर डिजाइन किया था। और इसने जैसे मैंने आपको सिलेंड्रिकल ट्यूब्स बताई थी ना, उस तरह की थ्री ट्यूब्स यूज करी थी, थ्री कोएक्सियल सिलेंड्रिकल ट्यूब्स। सिंस दीज ट्यूब्स वर्क्स एज इलेक्ट्रोड्स, क्योंकि इन्हीं पे हम पोटेंशियल डिफरेंस, इन्हीं पे हम पोटेंशियल लगाते हैं, सो दीज ट्यूब्स वर्क्स एज इलेक्ट्रोड्स। तो इसने वाइड्रो ने सन 1928 में तीन कोएक्सियल सिलिंड्रिकल डिफ ट्यूब्स लगा के एक ऑसिलेटर बनाया था, लीनियर ऑसिलेटर नहीं एक्सेलेटर बनाया था, लीनियर एक्सेलेटर। उसके बाद लॉरेंस ने, लॉरेंस का नाम आपने सुना भी होगा, जिसने साइक्लोट्रॉन बनाया था। तो उसके बाद 1931 में लॉरेंस ने और स्लोन ने, डीएस स्लोन ने, इन्होंने भी क्या किया था, इन्होंने क्या किया था, डिफ ट्यूब्स की संख्या बढ़ा दी थी और इन्होंने 10 डिफ ट्यूब्स यूज की थी। और उससे क्या किया था, मरकरी आयन को एक्सेलेट किया था, और मरकरी आयन वाज एक्सेलेटेड अप टू दी 1.25 MeV एनर्जी। सो दैट वाज एट दैट टाइम, दैट वाज अ ग्रेट अचीवमेंट बाय लॉरेंस एंड स्लोन। और इनके रेफरेंसेस मैंने आपको यहां लिख रखे हैं, अगर आपको कोई डाउट हो तो आप इनके रेफरेंसेस पढ़ सकते हैं, दिस वन और आपका लॉरेंस, इसका लॉरेंस का है 1931 का फिजिकल रिव्यू में ये रेफरेंस है, इन रेफरेंसेस को आप देख सकते हैं और डिटेल में पढ़ सकते हैं। अब ये लीनियर पार्टिकल एक्सेलेटर्स होते कैसे हैं, तो देखो दिस इज द एक्चुअल पिक्चर ऑफ लीनियर पार्टिकल एक्सेलेटर, आई हैव टेकन इट फ्रॉम द नेट। सो ये बेसिकली ये बीच में आपको सेंटर में दिख रही है, दिस इज अ लॉन्ग ड्रिफ्ट ट्यूब, ड्रिफ्ट ट्यूब इसके पार्ट्स हैं बीच बीच में, और एट एवरी स्टेप, ये स्टेप है, ये स्टेप है, इसके आगे भी स्टेप्स हैं, एट सेवरल स्टेप्स द पार्टिकल्स आर बीइंग एक्सेलरेटेड। इन पे क्या कर लगाया जा रहा है, हमने ऑल्टरनेटिंग पोटेंशियल डिफरेंस लगा रहे हैं। सो द लेंथ ऑफ दिस होल लीनियर एक्सेलरेटर मे बी ऑफ 30 फीट, दिस मे बी ऑफ 30 फीट, दिस मे बी 30 फीट लॉन्ग। सो इनकी लंबाई बहुत ज्यादा होती है क्योंकि अलोंग ए लाइन एक्सेलेट करना पड़ता है पार्टिकल्स को, और टू अचीव हाई एनर्जी पार्टिकल्स इनकी लंबाई बहुत बढ़ानी पड़ती है, तो इसकी 30 फीट तक इसकी लेंथ हो सकती है। सर सो कॉपर के दिस इज द बने एक्चुअल हुए पिक्चर ऑफ अ हैं एक्चुअल इमेज ऑफ द लीनियर एक्सेलेटर। कोई कुछ कह रहा है क्या?
सर मैं बोल रही थी कि ये जो ट्यूब है वो कॉपर से बने हुए हैं। बेटा मिक्स एलॉयज होते हैं इसमें, जिससे रिएक्ट ना करें ये। स्पेसिफिकली इसका कलर इस समय कॉपर का दिख रहा है आपको, लेकिन कॉपर नहीं है ये, मिक्स एलॉयज होते हैं। हाईली इनएक्टिव इसका वो बनाया जाता है एलॉय का ना, जो हाईली इनएक्टिव होता है। इसका ज्यादा डिटेल तो मुझे पता नहीं स्ट्रक्चर का, यू कैन सर्च ऑन द नेट अगर आपको ज्यादा डिटेल चाहिए कि ड्रिफ्ट ट्यूब्स किस आपकी किस मटेरियल की बनाई जाती है, आप नेट पर सर्च कर सकते हो। लेकिन ओके सर, ठीक इनएक्टिव मटेरियल होगा इसका ना हाईली। है सर। तो ये एक्चुअल इमेज था। अब इसके कंस्ट्रक्शन और वर्किंग पर आते हैं थोड़ा सा, कि किस तरह का होता है ये। तो मैंने एक सिंपल सा ब्लॉक डायग्राम लिया है इसका, लीनियर एक्सेलेरेटर का। ये जो इस लीनियर एक्सेलेरेटर में दिख रहा है, देखो एस, यहाँ पे एस दिख रहा है, ये पॉजिटिव आयन सोर्स है, यानी कि इससे पॉजिटिव आयन्स निकलेंगे। आयन्स तो आपको पता ही है, पॉजिटिव नेगेटिव। तो पॉजिटिव आयन निकलेगा, तो जिस समय पॉजिटिव आयन इससे निकलेगा, किससे, सोर्स है, ये सोर्स है यहाँ पे एस, जिस पे एस लिखा है। मैं एल लार्ज कर देता हूं इससे थोड़ा सा, तो यहाँ पे एस सोर्स है, इससे पॉजिटिव आयन निकला। एट दैट इंस्टेंट, जिस इंस्टेंट पे पॉजिटिव आयन बाहर निकला, देखो रेड रेड सर्कल दिख रहा है, दिख रहा है यहाँ पे रेड सर्कल दिख रहा है, यहाँ पे छोटा सा रेड पॉइंट दिख रहा है, ये पार्टिकल है यानी पॉजिटिव आयन है। जिस इंस्टेंट पे पॉजिटिव आयन बाहर आएगा, उस इंस्टेंस पे जो पहली ड्रिफ्ट ट्यूब है यहाँ पे, ये फर्स्ट ड्रिफ्ट ट्यूब ये वाली, ये नेगेटिव पोटेंशियल आ जाएगा इस पर। जब इस पर नेगेटिव पोटेंशियल आ जाएगा, तो नेचुरली दिस पॉजिटिव आयन विल एक्सेलेरेट टुवर्ड्स दिस नेगेटिव पोटेंशियल। तो ये पॉजिटिव आयन जो होगा इस नेगेटिव ट्यूब की, नेगेटिव नेगेटिवली पोटेंशियल, नेगेटिव पोटेंशियल वाली ट्यूब की तरफ क्या करेगा, एक्सेलेरेट करेगा, और इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। फिर क्या होगा, उसके बाद ये इस ट्यूब के अंदर चला जाएगा, ये इस ट्यूब के अंदर एंटर कर देगा। ये जो ट्यूब्स हैं, दे आर फील्ड फ्री ट्यूब्स, इनके अंदर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड या कुछ नहीं लगता। क्यों, क्योंकि आपको जो सोर्स है ये ऑसिलेटिंग सोर्स है, ऑसिलेटर है ये जी, मैंने आपको जी बनाया हुआ दिखाया ना जी, इसमें आपको दिख भी रहा है ऑल्टरनेटिंग पोटेंशियल लगा हुआ, देखो वीटी लिखा हुआ है इसमें जी पे। तो ये ऑल्टरनेटिंग पोटेंशियल लगा रहा है, ये किस तरह से लगा रहा है पोटेंशियल, इसमें भी आप सर्किट को थोड़ा समझ लीजिए कि ऑल्टरनेटिंग पोटेंशियल किस तरह से लगा रहा है। देखो जी, एक तो ये ऊपर वाला कनेक्ट हो गया यहाँ पे, और एक ऊपर वाला कनेक्ट हुआ यहाँ पे, इसमें इसका दूसरा टर्मिनल कनेक्ट हुआ है C1 पे और C3 पे, यानी कि इस ऑसिलेटिंग जो जनरेटर है, ये रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर है, बेसिकली जी इज रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर, ये क्या निकालेगा, ऑल्टरनेटिंग पोटेंशियल प्रोड्यूस कर रहा है। तो इसके एक टर्मिनल से, इसके एक टर्मिनल से, ऊपर वाले टर्मिनल से, तो C2 और C4 और आगे C6 भी होगा, C6 को जोड़ दिया गया है, और इसके नीचे वाले टर्मिनल से C1 और C3 और C5 को जोड़ दिया गया है। इस तरह से जोड़ दिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है, ऐसा इसलिए किया जाता है कि जैसे ही पार्टिकल, इसकी देखो हाफ साइकिल ये होती है, एसी साइकिल आपको पता है, एसी साइकिल इस तरह की होती है, एसी साइकिल, ये एसी साइकिल है। तो जब एसी साइकिल है, तो जब इसकी हाफ पॉजिटिव साइकिल होगी, तब तक तो ये पार्टिकल एक ट्यूब को क्रॉस करेगा, यानी कि इसकी जो ऊपर वाली पॉजिटिव साइकिल है, ये जो पॉजिटिव साइकिल है, ये ऊपर वाली पॉजिटिव साइकिल, ये पॉजिटिव साइकिल इस पे काम कर रही है, और कब तक काम कर रही है, जब तक कि ये इसके अंदर नहीं घुस गया, यानी ये पॉजिटिव हो जाएगा फर्स्ट हाफ साइकिल के लिए, और ये क्या रहेगा, ये क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। फिर दूसरी साइकिल आ जाएगी, दूसरी साइकिल में क्या होगा, ये तब तक है, तो दूसरी साइकिल आएगी, ये वाला पार्टिकल जो था इस ट्यूब से जस्ट बाहर आ जाएगा। जैसे ही पार्टिकल इस ट्यूब से बाहर आएगा, यहां पे आएगा, उस समय पहली वाली ट्यूब पॉजिटिव हो जाएगी और दूसरी वाली ट्यूब नेगेटिव हो जाएगी। देखो मैंने साइन बदल दिए, फर्स्ट ट्यूब बिकम्स पॉजिटिव एंड सेकेंड ट्यूब बिकम्स नेगेटिव। तो उससे क्या होगा, ये पॉजिटिव आयन था, ये पॉजिटिव आयन जैसे इस ट्यूब से बाहर आएगा, पहली ट्यूब पॉजिटिव हो गई, इट मीन्स इट विल रिपेल इट टुवर्ड्स द सेकेंड ट्यूब, और सेकेंड ट्यूब का पोटेंशियल क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो ये नेगेटिव पोटेंशियल क्या करेगा, इसे अट्रैक्ट करेगा टुवर्ड्स इट, सो इट विल एक्सेलेरेट बिटवीन द गैप्स,
सो इट विल एक्सेलरेट टुवर्ड्स द सेकंड ट्यूब. अगेन इट विल एज एट द इंस्टेंट व्हेन इट इमर्जेस फ्रॉम द सेकंड ट्यूब द सेकंड ट्यूब्स बिकम, जब यहां पे आ जाता है यहां पे, तो सेकंड ट्यूब अगेन बिकम पॉजिटिव एंड दिस बिकम नेगेटिव. सो अगेन इट स्टार्ट एक्सेलरेटिंग टुवर्ड्स दिस. ऐसे पॉजिटिव और नेगेटिव ट्यूब्स पे बदलते जाएंगे, इसीलिए यहाँ पे ऑल्टरनेटिंग रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर लगा रखा है. तो बदलते जाएंगे ये, यहाँ फिगर में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फिगर में दिखा भी रखा है. देखो जब ये पार्टिकल यहाँ पे होगा, ये पार्टिकल, पहला पार्टिकल यहाँ पे देखो मैंने ब्लैक डॉट बना दी यहाँ पे, तो पहली ट्यूब क्या है, नेगेटिव है. पहली ट्यूब क्या होगा, नेगेटिव बना, दूसरी पे क्या बना है, पॉजिटिव. यही चीज क्या रहेगी सेम जब पार्टिकल यहाँ आ जाएगा, जब ये पार्टिकल यहां आ जाएगा तब भी ये वाली ट्यूब पॉजिटिव रहेगी, सेकंड और थर्ड क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी. लेकिन जब पार्टिकल यहां होगा बीच में, फर्स्ट और सेकंड के बीच में, तब बदल जाएगा सिनेरियो, तब फर्स्ट ट्यूब पॉजिटिव बन जाएगी और सेकंड ट्यूब नेगेटिव बन जाएगी. तो इस तरह से पार्टिकल ट्रेवल करता रहेगा आगे आगे, और ट्यूब्स के पोटेंशियल क्या रहेंगे, बदलते रहेंगे. तो ट्यूब क्या हो रहेगी आपकी, ये इसमें एक्सेलेट होते रहेंगे पार्टिकल, और फाइनली पार्टिकल इमर्ज आउट फ्रॉम द लास्ट ट्यूब. और इस पार्टिकल को हम यूज कर लेंगे क्योंकि ये पार्टिकल हमें हाई एनर्जी पार्टिकल मिल गया है, और इसे हम न्यूक्लियर रिएक्शन को इनिशिएट करने के लिए यूज कर लेंगे. सो दिस वाज अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ दिस एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस. यहां मैंने देखो दिखा भी रखा है, यहां पे एस इज पॉजिटिव आयन सोर्स, जी इज रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर. तो रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर है जी, इसे कहां लगाया जाएगा, इसमें C1 C2 C3 जो ड्रिफ्ट ट्यूब्स है उसके अक्रॉस लगाया जा रहा है. इसमें एक बात और है बहुत ध्यान रखने की, ये जो ट्यूब्स हैं C1 C2 C3 C1 C2 C3 जो ट्यूब्स हैं एटसेट्रा, यानी ड्रिफ्ट ट्यूब्स जो सिलेंडर सिलेंडर का शेप में हैं, ये ग्रेजुअली इंक्रीजिंग लेंथ की होती है. क्यों, इनकी लेंथ क्या है, बढ़ती हुई दिख रही है आपको. देखो C1 की लेंथ C2 से कम है, और C2 की लेंथ C3 से कम है, और C3 की लेंथ C4 से कम है. ऐसा इसलिए है क्योंकि जब ये पार्टिकल पहली ट्यूब को जैसे ही क्रॉस करेगा, उस समय सेकंड ट्यूब क्या होनी चाहिए, सेकंड ट्यूब नेगेटिव आ जानी चाहिए, फर्स्ट ट्यूब पॉजिटिव आ जानी चाहिए. जब ये सेकंड ट्यूब को क्रॉस करेगा, पॉजिटिव पार्टिकल है, तो ये ट्यूब नेगेटिव हो जानी चाहिए थर्ड ट्यूब, और ये क्या हो जानी चाहिए, पॉजिटिव हो जानी चाहिए. इट मीन्स ये जो ऑल्टरनेटिंग पोटेंशियल है, इसकी जो साइकिल है बदलने की, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ये पार्टिकल के हिसाब से बदलनी चाहिए. पार्टिकल जैसे एक ट्यूब को क्रॉस करे तब इसकी साइकिल बदलनी चाहिए. इट मींस जो इसका टाइम है, इसका जो टाइम पीरियड है, ये टाइम पीरियड इस एक्सेलेरेटिंग पोटेंशियल का जो टाइम पीरियड है, वो इसके ड्रिफ्ट ट्यूब को क्रॉसिंग टाइम से मैच करना चाहिए. जैसे ये ड्रिफ्ट ट्यूब को क्रॉस करे, इसका टाइम पीरियड पूरा हो जाना चाहिए. जब ये सेकंड ट्यूब को क्रॉस करे, फिर इसका टाइम पीरियड पूरा हो जाना चाहिए इसकी साइकिल का, तभी इनके पोटेंशियल बिल्कुल एग्जैक्ट ट्यूब को, जब पार्टिकल ट्यूब को क्रॉस करेगा तभी बदलेंगे. और आपको दिख रहा है कि पार्टिकल की स्पीड लगातार बढ़ती जा रही है. अब जब पार्टिकल की स्पीड लगातार बढ़ती जा रही है, तो पार्टिकल क्या करेगा, सेम टाइम में लॉन्गर डिस्टेंस ट्रेवल करना शुरू कर देगा. और पार्टिकल का टाइम क्या रहना चाहिए, सेम रहना चाहिए. अगर यहां पर पार्टिकल टी टाइम में क्रॉस कर रहा है इसे, तो इसे भी टी टाइम में क्रॉस करना चाहिए, इसे भी टी टाइम में क्रॉस करना चाहिए, इसे भी टी टाइम में क्रॉस करना चाहिए, या कैपिटल टी कह दीजिए, कैपिटल टी टाइम पीरियड कैपिटल टी में क्रॉस करना चाहिए. हर ट्यूब को कैपिटल टी टाइम में क्रॉस करना चाहिए, जिससे कि जो जो रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर है इसकी साइकिल से मैचिंग रहे. पार्टिकल पार्टिकल का निकलना किसी ट्यूब से इसकी साइकिल से मैच मैच करता रहे. तो उसे मैच करने के लिए, क्योंकि पार्टिकल की स्पीड बढ़ती जा रही है, ट्यूब्स की लंबाई बढ़ानी पड़ती है. क्योंकि पार्टिकल की स्पीड बढ़ रही है, इसलिए सेम टाइम लगेगा उसे, ज्यादा सेम टाइम में ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवर्स करेगा पार्टिकल, इसलिए ट्यूब्स की लंबाई हम क्या करते हैं, ग्रेजुअली बढ़ाते जाते हैं, जिससे पार्टिकल के ट्यूब क्रॉस करने का टाइम पीरियड और रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर का टाइम पीरियड दोनों कह रहे हैं सेम रहे. यही सब मैंने लिखा है, ये सब मैं आपको बता चुका हूं. तो ये भी मैंने आपको बताया था कि रेडियो फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर जो है, रेडियो फ्रिक्वेंसी आरएफ ऑसिलेटर जैसे मैंने कहा है, इसका फेज चेंज पाई से हो जाएगा. इसका फेज कितना चेंज हो जाएगा, बाई पाई. जैसे कि पार्टिकल जिस ट्यूब से निकलता है, किसी भी ट्यूब से पार्टिकल निकलेगा उसका फेज चेंज हो जाएगा पाई. फेज चेंज भी आपको पता ही है कि ये अगर ऐसा है तो ये देखो यहाँ पे फेज चेंज पाई हो गया.
ये आपको पता है 0 पाई 2 पाई इस तरह से फेज चेंज होता है ना, तो पाई का फेज चेंज हो जाना चाहिए, यहाँ पे पाई फेज चेंज हो जाना चाहिए जैसे ही वो पार्टिकल पहले वाले उससे क्या निकलता है, ड्रिफ्ट ट्यूब से निकलता है। एनर्जी एन कितना होगा पार्टिकल का? ठीक है, अगर पार्टिकल का चार्ज क्यू है, किसी पार्टिकल चार्ज क्यू है, उसे वी पोटेंशियल से, वी पोटेंशियल डिफरेंस से एक्सेलरेट करते हैं, सो द एनर्जी गेन विल बी क्यू वी। और अपो सपोज वी हैव थ्री ड्रिफ्ट ट्यूब्स, तो हर ड्रिफ्ट ट्यूब में वो क्यू वी अचीव करेगा, तो उसका एनर्जी गेन कितना हो जाएगा, 3 क्यू वी हो जाएगा। इफ वी हैव थ्री ड्रिफ्ट ट्यूब्स द एनर्जी गेन विल बी 3 क्यू वी। इफ वी हैव एन ड्रिफ्ट ट्यूब्स, तो एन ड्रिफ्ट ट्यूब के केस में द एनर्जी गेन ऑफ दैट पार्टिकल विल बिकम एन क्यू वी। और एनर्जी गेन जो पार्टिकल का होता है, काइनेटिक एनर्जी का गेन हो रहा है। सो इफ दी आफ्टर इमर्जिंग फ्रॉम द एनएफ क्यूब, इफ द वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल इज वी एन, देन इट्स काइनेटिक एनर्जी हाफ वी एन स्क्वायर बिकम्स एन क्यू वी, एंड वी फाइंड द एक्सप्रेशन फॉर वी एन, एंड वी एन बिकम्स स्क्वायर रूट ऑफ ट्वाइस एम क्यू वी डिवाइडेड बाई एम। ये भी जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था पहले, वही है कि इसमें लेंथ ऑफ द ट्यूब्स किस तरह से होंगी, कि टाइम ऑफ ट्रेवल ऑफ पार्टिकल थ्रू एनी ट्यूब इज एग्जैक्टली इक्वल टू हाफ द टाइम पीरियड ऑफ द आरएफ ऑसिलेटर, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव बदलना है ट्यूब को। तो जो रेडियो फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर था यानी जनरेटर था, उसका टाइम पीरियड का हाफ टाइम में पार्टिकल को एक ट्यूब को क्रॉस कर लेना चाहिए, तभी तो जैसे ही क्रॉस करेगा अगली ट्यूब का क्या हो जाएगा, पोटेंशियल चेंज हो जाएगा। यानी कि जो रेडियो फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर था उसका जो टाइम पीरियड था T/2, उस टाइम पीरियड में पार्टिकल को किसी ट्यूब को क्रॉस कर लेना चाहिए। और क्रॉस कैसे करेगा, अगर किसी ट्यूब की लेंथ LN है और वो VN वेलोसिटी से उसे क्रॉस कर रहा है, सो द टाइम टेकन विल बी LN डिवाइडेड बाई VN। सो इन क्रॉसिंग अ ट्यूब, इन क्रॉसिंग NF ट्यूब, इन क्रॉसिंग एन ए ट्यूब, द टाइम टेकन बाई द पार्टिकल विल बी LN डिवाइडेड बाई वी एन, एंड देन एंड दैट टाइम शुड बी मैच्ड विद द हाफ ऑफ द टाइम पीरियड ऑफ द रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेट। सो दिस गिव्स यू 1/2f इज इक्वल टू दिस LN बाई वी एन, बिकॉज टी इज 1/f, तो फ्रिक्वेंसी इज 1/टाइम पीरियड, और सिंपली LN बिकम्स VN डिवाइडेड बाई 2f। So ln, the value of ln comes out to be vn divided by 2f, और आपको ऊपर ये दिख रही है, मैंने थोड़ा सा ट्रैक कर दिया नीचे, और आपको पता है कि यहाँ पे जो vn है इसकी वैल्यू ये है, तो इस vn की वैल्यू हम यहाँ रख देते हैं, इस एक्सप्रेशन में। जब vn की वैल्यू यहाँ रख देंगे इस एक्सप्रेशन में, सो फाइनली वी गेट दिस एक्सप्रेशन, फाइनली हमें ये एक्सप्रेशन मिल जाएगा लेंथ ऑफ दी ट्यूब्स के लिए। इससे आपको पता लग रहा है इस एक्सप्रेशन में क्या खास बात है, इस एक्सप्रेशन में खास बात है चार्ज क्यू जिस पार्टिकल को एक्सेलरेट किया जा रहा है फिक्स है उसका चार्ज, पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द ट्यूब फिक्स है, मास ऑफ द पार्टिकल जब तक कि वो नॉन रिलेटिविस्टिक रहता है तब तक फिक्स है, फ्रिक्वेंसी ऑफ रेडियो ऑसिलेटर इज फिक्स, तो एवरीथिंग इज फिक्स एक्सेप्ट एम। सो लेंथ ऑफ द ट्यूब किस पे डिपेंड करी, एन पे, या इट मीन्स द रेशियो ऑफ द लेंथ ऑफ द सक्सेसिव ड्रिफ्ट ट्यूब्स शुड बी इन द रेशियो स्क्वायर रूट ऑफ एन, यानी एल एन इज प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ एन, स्क्वायर रूट ऑफ एन। सो लेंथ के सक्सेसिव ड्रिफ्ट ट्यूब का रेशियो इस तरह से होना चाहिए, फर्स्ट ट्यूब का रेशियो, फर्स्ट ट्यूब की जो लेंथ है सेकंड ट्यूब की उसकी स्क्वायर रूट ऑफ 2 टाइम्स होनी चाहिए, थर्ड ट्यूब स्क्वायर रूट ऑफ 3 टाइम्स होनी चाहिए, फोर्थ ट्यूब स्क्वायर रूट ऑफ 4 टाइम्स होनी चाहिए, इस तरह से। तो आप लेंथ ऑफ द ट्यूब भी एडजस्ट कर सकते हो। सो दिस वाज द थ्योरी ऑफ लीनियर एक्सेलेटर। इसके एडवांटेजेस क्या हैं, जब आपको मैं अभी आपको साइक्लिक ऑसिलेटर्स पढ़ाऊंगा, साइक्लोट्रॉन पढ़ाऊंगा, तब आपको साइक्लिक एक्सेलेटर पढ़ाऊंगा, यानी साइक्लोट्रॉन, तब आपको पता लगेगा कि साइक्लिक एक्सेलेटर में बहुत हाई मैग्नेटिक फील्ड यूज किया जाता है, जो कि लीनियर एक्सेलेटर्स में जरूरत नहीं पड़ती।
लीनियर एक्सेलेटर्स में जो बीम है वो क्या है, बिल्कुल एक लाइन के अलावा मूव करती है. तो वेल कॉलिमेटेड बीम, वी ऑब्टेन अ वेल कॉलिमेटेड बीम एज एन आउटपुट ऑफ द लीनियर एक्सेलेटर. इस लीनियर एक्सेलेटर में पार्टिकल को डाला जाना यानी इंजेक्शन और पार्टिकल का निकलना बहुत सिंपल होता है. सीधा सीधा आप सोर्स से एक पार्टिकल निकालेंगे और उसे आप क्या करेंगे, फोकस कर देंगे टुवर्ड्स द फर्स्ट ट्यूब. फोकसिंग कई वैसे तो बहुत टिपिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं इनके, तो फोकसिंग अपरेटस लगाया जाता है, वो मैग्नेटिक फील्ड या कैपेसिटर्स की हेल्प से फोकस कर देते हैं उसे. तो फोकस कर देंगे आप उसे ट्यूब की तरफ, और एक बार जब ट्यूब में एक्सेलेट होना शुरू हो जाएगा तो ट्यूब टू ट्यूब उसकी स्पीड बढ़ती जाएगी और फाइनली इट विल कम आउट विद दी हाई एनर्जी. इसकी एक फायदा और है इसका एक बहुत बड़ा, कि इसमें जो एनर्जी लॉस होता है यानी रेडिएशन लॉस जो होता है इसका, वो बहुत कम होता है क्योंकि इसमें पार्टिकल जो है स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करते हैं. सो प्रैक्टिकली वेरी लेस रेडिएशन लॉस होता है, बिकॉज आपको पता है कि एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स क्या होते हैं, ऑलवेज क्या करते हैं, रेडिएशन निकालते हैं. सर्कुलर मोशन में ये ज्यादा होता है रेडिएशन लॉस, तो इसमें रेडिएशन लॉस भी कम है. तो इसके फायदे थे. अब इसमें लिमिटेशंस क्या है, इसकी थोड़ी सी लिमिटेशंस भी है. तो लिमिटेशंस में क्या है कि इसकी लेंथ बहुत ज्यादा होती है एक्सेलेटर की, जो कि बहुत इनकन्वीनियंट होती है, क्योंकि आपको अगर हाई एनर्जी पार्टिकल चाहिए तो जितना हाई एनर्जी का पार्टिकल आपको चाहिए होगा उसकी उतनी ही लेंथ आपको बढ़ानी पड़ेगी इसकी. तो जैसे मैंने आपको बताया था 30 फीट का हो सकता है, 30 मीटर्स तक के भी होते हैं ये ना, बहुत बड़े बड़े 30, 40, 50 मीटर्स के. तो आपको पता है कि अगर कोई एक्सेलेटर लीनियर एक्सेलेटर आपने 30 मीटर का बनाया तो कितना लंबा होगा. फिर उससे 30 मीटर के लीनियर एक्सेलेटर को मैं आपको वैक्यूम भी क्रिएट करके रखना है, तो उस पूरे लंबे चेंबर में वैक्यूम क्रिएट करना भी एक डिफिकल्ट टास्क होता है. दूसरी बात क्या है, इससे इलेक्ट्रॉन्स को हाई एनर्जी अचीव, इलेक्ट्रॉन्स में हाई एनर्जी अचीव नहीं की जा सकती, यानी इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी एक लिमिटेड ही उस तक बढ़ाई, लिमिट तक ही बढ़ाई जा सकती है, उसके बाद इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी नहीं बढ़ाई जा सकती. क्यों, इसका कारण है ये, अभी आपको फॉर्मूले में बाद में दिखाऊंगा इसके डेरिवेशन के. तो जो फ्रीक्वेंसी होती है दैट इज इनफैक्ट इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एम, एम इज मास ऑफ द पार्टिकल. फ्रीक्वेंसी क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडियो फ्रीक्वेंसी जनरेटर. तो इलेक्ट्रॉन का मास बहुत कम होता है, तो इलेक्ट्रॉन का मास कम है इसलिए आपको फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा अप्लाई करनी पड़ती है लीनियर एक्सेलेरेटर में अगर इलेक्ट्रॉन को एक्सेलेरेट करना है. और वो फ्रीक्वेंसी, उस फ्रीक्वेंसी का पोटेंशियल डिफरेंस लगाना थोड़ा टफ है, टिपिकल टास्क है. दैट्स व्हाई इलेक्ट्रॉन्स को हाई एनर्जी तक जहां हम इसे क्या कर सकते हैं, इससे एक्सेलेरेट नहीं कर सकते. इन लीनियर एक्सेलेरेटर्स का मेडिकल साइंस में भी यूज होता है. ये मैंने आपको फिगर दिखा रखी है, ये एक तरह से ये वैसे कंप्यूटराइज फिगर है. तो इस तरह के लीनियर एक्सेलेटर्स होते हैं जिन्हें हम क्या करते हैं, मेडिकल डायग्नोस्टिक में यूज करते हैं. और बेसिकली ये इलेक्ट्रॉन एक्सेलेटर्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स लीनियर एक्सेलेटर्स जिन्हें हम मेडिकल डायग्नोस्टिक में यूज करते हैं. और ये सर्फेशियल ट्यूमर्स के लिए, सर्फेशियल कैंसरस ट्यूमर्स के लिए ये यूज किए जाते हैं. इसमें एक फायदा होता है, जैसे सपोज आपने एक्सरे या कोई और रेडिएशन डाला ट्यूमर के या कुछ के लिए, रेडिएशन ये रेडिएशन थेरेपी कहलाती है. तो रेडिएशन थेरेपी में अगर आपने कोई एक्सरे डाली या कोई और रेडिएशन डाला तो उसकी क्या होती है, एनर्जी फिक्स होती है और वो एक पर्टिकुलर लेंथ तक क्या करती है, पेनिट्रेट करती है. लेकिन इसमें इलेक्ट्रॉन एक्सेलेरेटर्स में हम अगर इलेक्ट्रॉन्स डालते हैं, हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स डालते हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी को कंट्रोल किया जा सकता है, इसका मतलब उसके पेनिट्रेशन को भी कंट्रोल किया जा सकता है, और हाईली फोकस्ड इलेक्ट्रॉन बीम भी इससे मिल जाती है. तो सर्फेशियल ट्यूमर जो स्किन में बहुत अंदर तक नहीं है, बाहर बाहर की तरफ है, या सर्फेस कैंसरस इन्फेक्शन जो है जो बाहर बाहर की तरफ है, उसमें बेसिकली हम लीनियर इलेक्ट्रॉन एक्सेलेटर्स को यूज करते हैं. तो ये था मेडिकल डायग्नोस्टिक, ये जो मैंने अभी आपको बताया यही सब लिखा हुआ है इसमें. इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, अपने साइक्लिक एक्सेलेटर्स पर. साइक्लिक एक्सेलेटर्स के ये एक्सेलेट करता है पार्टिकल्स को अलोंग अ साइकिल. साइक्लिक एक्सेलेटर में पार्टिकल का मोशन क्या होता है, अलोंग अ सर्कल होता है, सर्कुलर मोशन होता है.
इनमें रिलेटिवली लो वोल्टेज जनरेटर चाहिए होते हैं, दे रिक्वायर्ड रिलेटिवली लो वोल्टेज जनरेटर्स। इसमें क्या है, जैसे आपको लीनियर एक्सेलेटर था तो आपको जितनी एनर्जी के पार्टिकल चाहिए होंगे, हाई एनर्जी के ज्यादा चाहिए होंगे, उतनी उसकी लेंथ बढ़ानी पड़ती थी, उतना ही साइज उसका क्या करना पड़ता था, बड़ा करना पड़ता था लीनियर एक्सेलेटर का साइज। लेकिन इसमें साइज की प्रॉब्लम नहीं है, इसमें पार्टिकल का पाथ बढ़ाया जा सकता है विदाउट इंक्रीजिंग द साइज ऑफ द एपरेटस। यानी साइक्लिक एक्सेलेटर का आपको साइज बढ़ाने की आवश्यकता नहीं है, पाथ बिना साइज बढ़ाए इसका बढ़ सकता है। और इसमें हर सेमी सर्कुलर मोशन में, जैसे कोई पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है तो जब वो हाफ सर्कल पूरा करेगा तो हाफ सर्कल पूरा करने में इसमें एनर्जी ऐड कर दी जाती है, फिर वो हाफ सर्कल और पूरा करेगा फिर उसमें एनर्जी ऐड कर दी जाएगी। तो एवरी सेमी सर्कुलर मोशन में इसमें एनर्जी ऐड करते जाते हैं स्टेप बाय स्टेप, वो तो लीनियर एक्सेलेटर्स में भी स्टेप बाय स्टेप एनर्जी को ऐड करते हैं, उसमें अलोंग लेंथ करते हैं, इसमें अलोंग सेमी सर्कल करते हैं। और फाइनली हाईली एनर्जेटिक पार्टिकल्स इमर्ज आउट फ्रॉम द एक्सेलेटर्स और उन्हें डिजायर्ड प्लेस से हम निकाल देते हैं, वो भी फोकसिंग की डिफ्लेक्शन डिफ्लेक्टर लगा के या फोकसिंग बीम कुछ लगा के, इस तरह से हम उन्हें डिजायर्ड प्लेस से हम क्या करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को निकाल देते हैं। जो साइक्लिक एक्सेलेटर था, जो फर्स्ट डिजाइन साइक्लिक एक्सेलेटर था, वो साइक्लोटोन था। सो मैं इसी को थोड़ा सा डिस्कस करने जा रहा हूं, साइक्लोटोन को। ये जो साइक्लोटोन था, ये लॉरेंस ने, अभी मैंने लॉरेंस का जिक्र किया था, इसने 1931 में साइक्लिक वो लीनियर एक्सेलेटर भी डिजाइन किया था। तो लॉरेंस ने और लिविंगस्टोन ने 1931 में साइक्लोटोन बनाया था, जिसके लिए 1939 में लॉरेंस को नोबेल प्राइज भी दिया गया था। अब कुछ लोग पूछते हैं कि इसमें लिविंगस्टोन को नोबेल प्राइज क्यों नहीं मिला, क्योंकि इन दोनों ने मिलकर बनाया था। तो जब इसके नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेशन होता है, ये 1939 जो पीरियड था ना, बड़ा क्रूशियल पीरियड था, ये सेकंड वर्ल्ड वॉर का पीरियड था, सेकंड वर्ल्ड वॉर द्वितीय विश्व युद्ध का पीरियड था ये। तो उस समय बड़ा उथल पुथल थी पूरे संसार में, तो उस समय नॉमिनेशन लॉरेंस ने अपना करवा दिया, ऐसा माना जाता है। तो लिविंग स्टोन जो था उससे बहुत खफा भी हो गया था, कि उससे नाराज भी हो गया था कि उसका नॉमिनेशन नहीं हो पाया, और उसने फाइनली लिविंग स्टोन ने क्या किया था, लॉरेंस का ग्रुप ही छोड़ दिया था, और उसने अपना सेपरेट ग्रुप किया था और अलग काम शुरू कर दिया था लॉरेंस, वो उसने लिविंग स्टोन ने। तो 1939 का नोबेल प्राइज फिजिक्स का लॉरेंस को दिया गया। इसी तरह से 1937 में जब डेविशन जर्मर को नोबेल, डेविशन जर्मर ने एक्सपेरिमेंट किया था, तो डेविशन और जर्मर उसमें से भी एक ही को नोबेल प्राइज मिला था, जो जिन्होंने कि इलेक्ट्रॉन का डिफ्रेक्शन पैटर्न दिखाया था, वो भी वर्ल्ड वार उस समय का ही सीने वो था सिनेरियो था, वर्ल्ड वार का उथल फुथल का वर्ल्ड का समय था, तो उसमें भी एक कोई मिला था, तो उसमें भी एक, ये वर्ल्ड वार के समय में थोड़ी दिक्कत आई नोबेल प्राइज में ना। तो आगे बढ़ते हैं, तो ये है लॉरेंस का डिजाइन किया हुआ साइक्लोटोन। ये देखो लॉरेंस है अपने साइक्लोटोन के साथ, फोटोग्राफ है, बहुत पुराना फोटोग्राफ है। ये जो ह्यूज स्ट्रक्चर दिख रहे हैं ना, राउंड शेप, यहाँ पे ह्यूज स्ट्रक्चर राउंड शेप, जिसमें मैं ब्लैक ब्लैक कर रहा हूँ, ये ह्यूज राउंड शेप्ड, ये मैग्नेट्स हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स। दीज आर बेसिकली दी नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल ऑफ द इलेक्ट्रोमैग्नेट्स। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट्स है ऊपर नीचे, और इनके बीच में एक छोटा सा, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ये मैग्नेट्स है, ये मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर रहा है, इनके बीच में एक छोटा सा यहाँ पे बीच सेंटर में क्या है, साइक्लोट्रॉन है। अभी इसकी वर्किंग मेथोडोलॉजी समझाएंगे आपको, तब समझ में आ जाएगा। तो ये लॉरेंस द्वारा डेवलप किया गया साइक्लोटोन का फिगर है। और मॉडर्न साइक्लोटोन कैसे होते हैं, ये मॉडर्न पिक्चर ऑफ अ साइक्लोटोन, इस तरह से साइक्लोटोन डिजाइन। तो साइक्लोटोन में आगे बढ़ते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शन और वर्किंग को देखते हैं थोड़ा सा। तो ये एक वेरी वैसे सिंपल डायग्राम है साइक्लोटोन का। इसमें देखो ये सेमी सर्कुलर फ्लैट होलो ट्यूब्स हैं, मेटेलिक बॉक्स है, इनफैक्ट ये सेमी सर्कुलर है और होलो है, अंदर से मेटेलिक बॉक्सेस हैं, दो हैं, एक लेफ्ट में है ये और एक राइट में है। सेमी सर्कुलर फ्लैट होलो मेटेलिक बॉक्सेस, इन मेटेलिक बॉक्सेस को यहाँ जोड़ दिया गया है किससे, हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर से, यानी जनरेटर से, हाई फ्रिक्वेंसी वोल्टेज से।
यहाँ जोड़ दिया गया है। इसकी भी टर्मिनोलॉजी, इसकी भी मेथोडोलॉजी सेम है। सेंटर में इसमें ये सोर्स लगा देंगे, जिस पार्टिकल को एक्सेलेरेट करना है वो पार्टिकल्स इसमें से निकलेंगे, सोर्स में से। ये सोर्स ऑफ प्रोटॉन्स से दिखा रखी है, तो प्रोटॉन्स इसमें से निकल रहे हैं। सपोज जैसे ही प्रोटॉन इसमें से निकलेंगे, प्रोटॉन इसमें से निकला, प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज होगा, तो जिस समय प्रोटॉन निकलेगा उस समय जो लेफ्ट डी होगी, ये बेसिकली होलो सेमी सेमी सर्कुलर फ्लैट जो सरफेसेस होती हैं, मेटेलिक बॉक्सेस हैं, ये डी शेप के हैं। इंग्लिश का लेटर होता है ना डी, ये इस शेप के हैं। दैट्स व्हाई दीज आर नोन एज डीज, इन्हें डीज कहते हैं, डीज ऑफ द साइक्लोट्रॉन। तो जैसे ही पहला पार्टिकल प्रोटॉन इसमें से निकलेगा, उस समय ये वाली ट्यूब जो होगी नेगेटिव पोटेंशियल पे होगी। जब नेगेटिव पोटेंशियल पे होगी तो ये इसकी तरफ एक्सेलरेट होगा। इसे मैं थोड़ा सा एनलार्ज करके अपना वैसी फिगर बना देता हूँ आपको दिखाने के लिए। ये एक डी है, ये लेफ्ट में, और ये मैंने गैप बहुत ज्यादा बढ़ा दिया, इतना गैप होता नहीं है, फ्यू सेंटीमीटर का गैप होता है, 1-2 सेंटीमीटर। तो ये सेंटर में एक सोर्स रखी है। अब सपोज इससे एक प्रोटोन निकला, यहाँ पे प्रोटोन निकला एक भी, तो जिस समय प्रोटोन निकलेगा उस समय ये वाली डी, तो सपोज राइट वाली डी नेगेटिव पे हो गई, राइट वाली डी जब नेगेटिव पे होगी तो प्रोटोन इसकी तरफ क्या होगा, इसकी तरफ एक्सेलेरेट होगा ऐसे। और आपने यहाँ पे नॉर्थ पोल लगा दिया और यहाँ पे नीचे लगा दिया साउथ पोल, प्रोटोन इसकी तरफ एक्सेलेरेट भी होगा और मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, इसे डिफ्लेक्ट भी करेगा। तो प्रोटोन इसकी तरफ एक्सेलेरेट होगा, मैग्नेटिक फील्ड इसे डिफ्लेक्ट कर रहा है, और प्रोटोन ऐसे करके जैसे इसने हाफ सर्किल ये पूरा करेगा एक्सेलेरेट होकर, मैग्नेटिक फील्ड डिफ्लेक्ट कर जा रहा है। जिस इंस्टेंस पे सेमी सर्कल पूरा करेगा उस इंस्टेंट पे ये राइट वाली तो पॉजिटिव हो जाएगी और लेफ्ट वाली नेगेटिव हो जाएगी, तो फिर प्रोटॉन इसकी तरफ एक्सेलेरेट होना शुरू होगा, मैग्नेटिक फील्ड इसे लगातार डिफ्लेक्ट करता रहेगा, ऐसे घुमाता रहेगा। और जैसे ही हाफ सर्कल पूरा करेगा यहाँ पे, यहाँ हाफ सर्कल इसने पूरा किया, उस समय फिर ये वाली लेफ्ट वाली क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी और राइट वाली नेगेटिव हो जाएगी, तो इसकी तरफ एक्सेलेरेट करेगा। इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड और टाइम वेरिंग वोल्टेज, पोटेंशियल डिफरेंस का रिजल्टेंट क्या होगा, ये ऐसे ऐसे घूमता रहेगा और हर सेमी सर्कल में क्या होगा, एक्सेलेरेट होता रहेगा। तो ऐसे सर्कुलर मोशन आ जाएगा जो कि इसमें फिगर में आपको दिखा रखा है। ये देखो प्रोटोन निकला और ये इस तरह से घूम रहा है और ये एक्सेलेरेट होता जा रहा है, ऐसे एक्सेलेरेट होता जा रहा है, और फाइनली यहां से यहां पे इसका सर्कुलर मोशन, यहां पे एक डिफ्लेक्टर लगा देंगे डी, यहां पे एक डिफ्लेक्टर लगा देंगे, डिफ्लेक्टर, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ मैग्नेट्स एंड दिस कैपेसिटर्स एटसेट्रा। डिफ्लेक्टर में सर्किट होता है, वो क्या करेगा, इसके सर्कुलर मोशन को स्ट्रेट लाइन मोशन बना देगा, एंड देयर फाइनली द पार्टिकल विल इमर्ज आउट फ्रॉम द साइक्लोट्रॉन विद हाई स्पीड। तो साइक्लोट्रॉन का मैकेनिज्म था, वर्किंग थी, ये मैंने आपको समझाई दिया। इसमें टू फ्लैट होलो सेमी सर्कुलर मेटल बॉक्सेस होते हैं जो कि इंग्लिश लेटर डी से रिजेंबल करते हैं, दैट्स व्हाई दीज आर कॉल्ड एज डीज। इसमें हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर लगाया जाता है, हाई फ्रिक्वेंसी जनरेटर लगाया जाता है। जिस तरह से हाई फ्रिक्वेंसी जनरेटर किसमें लगाया गया था, लीनियर ऑसिलेटर्स में, इसी तरह से लगाया जाता है। बीच में हमने सोर्स रखी थी। इस पूरी असेंबली को भी हम क्या करते हैं, वैक्यूम चेंबर में एनक्लोज कर देते हैं, क्योंकि वैक्यूम क्रिएट करना जरूरी है हर एक आपके एक्सपेरिमेंट का। तो वैक्यूम चैम्बर में एनक्लोज कर देंगे और वैक्यूम चैम्बर को दो मैग्नेटिक पोल पीसेस के बीच में रख देंगे। पावरफुल मैग्नेट होता है बहुत ज्यादा, जो डिफ्लेक्ट करेगा, उनका सर्कुलर मोशन बनाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो ये था फिगर आपका, इसमें यहाँ पे एक मैग्नेट होगा और एक मैग्नेट नीचे होगा, मतलब इसका एक पोल नॉर्थ पोल अगर यहाँ है तो साउथ पोल यहाँ होगा। आप वैसे फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल और राइट हैंड पाम रूल से इसमें सेंट्रिपेटल फोर्स कैसे लगेगी व्हेन मैग्नेटिक फील्ड इज अप्लाइड टू एक्सेलरेट अ चार्ज पार्टिकल कैलकुलेट कर सकते हैं, उसका डायरेक्शन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये सब इसकी थ्योरी थी। अब जो मैग्नेटिक फील्ड लगाया आपने चार्ज पार्टिकल पे, वो उस पर कितनी फोर्स लगाएगा, क्यू वी बी, इनफैक्ट दिस इज क्यू वी क्रॉस बी, क्यू क्यू वी वी क्रॉस बी, लेकिन क्योंकि ट्रांसवर्स मैग्नेटिक फील्ड लगाया आपने
इसलिए सिंपली आई एम राइटिंग दिस एस क्यूवीबी। तो ये जो क्यूवीबी होगा मैग्नेटिक फील्ड, ये इसे सर्कुलर मोशन देता है, यानी कि सेंट्रीपेटल फोर्स प्रोवाइड करता है, एंड सेंट्रीपेटल फोर्स इज एम वी स्क्वायर बाई आर। सो फ्रॉम दिस रिलेशन वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आर बाई वी एज एम बाई क्यू बी। अब टाइम पीरियड ऑफ सर्कुलर मोशन का क्या होगा, रिवोल्यूशन का? एक सर्कल अगर पूरा कर रहा है पार्टिकल, तो टाइम पीरियड क्या होगा? जो इसकी वेलोसिटी है v, और इसका सर्कमफ्रेंस है 2 पाई r, इफ r इज द रेडियस, सो 2 पाई r डिवाइडेड बाय v, सो द टाइम पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन विल बी 2 पाई r डिवाइडेड बाय v, एंड सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ r बाय v इन दिस एक्सप्रेशन हियर वी गेट t as 2 पाई m बाय qb। व्हेन t इज 2 पाई m बाय qb, सो द फ्रीक्वेंसी बिकम्स इनवर्सली इनवर्स होती है इसकी टाइम पीरियड की, तो फ्रीक्वेंसी बिकम्स क्यू बी बाई टू पाई एम। सो देखो यहाँ पे आ रही है फ्रीक्वेंसी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एम, दैट्स वाई मैंने इंडिकेट किया था कि अगर इलेक्ट्रॉन का मास कम है तो बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेशन वो चाहिए होगा, फ्रीक्वेंसी का पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए होगा आपको। इसकी लिमिटेशन क्या है? इसकी लिमिटेशन ये है कि आपको पता है कि फ्रीक्वेंसी ये डिपेंड करती है इस फॉर्मूले पे क्यू बी बाई टू पाई एम, और जो मास ऑफ द पार्टिकल होता है अगर वो रिलेटिविस्टिक मास क्या होता है एम दिस, इफ वी इज नेग्लिजिबल, इफ व्हेन वी इज वेरी मच लेस देन सी, वी कैन बी नेग्लेक्टेड या इन कंपेरिजन टू सी, या सी के कंपेरिजन में वी नेग्लिजिबल है, तो उस केस में तो ये एम और एम नॉट बराबर होंगे। अगर लेकिन रिलेटिविस्टिक केस में जब उसकी एनर्जी ज्यादा हो जाती है उस केस में एम प्लेज अ रोल, एम बढ़ता जाता है, वी बढ़ने के साथ मास बढ़ता जाता है। और जब यहाँ पर मास फ्रीक्वेंसी का एक्सप्रेशन में मास बढ़ेगा तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी कम होती जाएगी, और जब फ्रीक्वेंसी कम होगी तो रिवोल्यूशन की फ्रीक्वेंसी जो है जो पार्टिकल घूम रहा है इसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी तो टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, यानी इसका टाइम पीरियड तो बढ़ जाएगा लेकिन जो हमने जनरेटर लगा रखा है पोटेंशियल डिफरेंस का उसका टाइम पीरियड तो कॉन्स्टेंट ही रहेगा टी, लेकिन पार्टिकल का क्या होगा, बढ़ जाएगा, तो दोनों का टाइम पीरियड मिसमैच हो जाएंगे। जब ये मिसमैच हो जाएंगे तो एक समस्या आएगी छोटी सी कि पार्टिकल हाफ सेमी सर्कल जैसे ही पूरा करके इधर आएगा तो यहां पे एक डी थी, एक डी यहां पे थी, एक डी यहां पे थी और एक डी यहां पे थी। जब ये पार्टिकल ऐसे चल रहा है सेमी सर्कल पूरा करके यहाँ पे आ गया, इस पॉइंट पे आ गया, उस समय सपोज ये प्रोटोन है तो उस समय से नेगेटिव हो जाना चाहिए था, लेकिन क्योंकि पार्टिकल के रिवोल्यूशन की फ्रिक्वेंसी और इसमें जो जनरेटिंग पोटेंशियल आपने लगा रखा है उसकी फ्रिक्वेंसी मिसमैच हो गई, तो पार्टिकल तो जब यहाँ पहुंचेगा तो नेगेटिव नहीं हो पाएगा, ये पॉजिटिव ही बना रहेगा तब तक। तो ये पॉजिटिव प्रोटोन था, यहाँ पे प्रोटोन भी पॉजिटिव था और ये पॉजिटिव बना रहा, तो ये एक्सेलेट होने की जगह डी एक्सेलेट हो जाएगा। इट मीन्स दोनों की फ्रीक्वेंसी जो आपका आर एफ, मैं दिखाता हूं ये जो आर एफ फ्रीक्वेंसी जनरेटर है, यहाँ पे दोबारा फिगर पे आते हैं ऊपर, ये जो हाई फ्रीक्वेंसी जनरेटर है इसकी फ्रीक्वेंसी और इसकी रिवोल्यूशन की फ्रीक्वेंसी दोनों सेम होनी चाहिए, प्रोटोन के रिवोल्यूशन की फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए, तभी ये सेमी सर्कल में बदलता रहेगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा फिर ये नेगेटिव हो जाएगा फिर ये पॉजिटिव हो जाएगा ये नेगेटिव हो जाएगा फिर ये नेगेटिव हो जाएगा ये पॉजिटिव हो जाएगा, इस तरह से एग्जैक्ट पार्टिकल के टाइम पे, लेकिन ये मिसमैच हो जाएंगी पार्टिकल के मास की वजह से अगर हम पार्टिकल को हाई एनर्जी से क्या करते हैं एक्सेलेरेट करते हैं। तो इस मिसमैच को सही करने के लिए इनमें सिंक्रोनाइजेशन किया जा सकता है, दो चीज की जा सकती है, ये फ्रीक्वेंसी मिसमैच हो गई है तो जैसे एम अगर बढ़ा, एम की वैल्यू बढ़ी तो फ्रीक्वेंसी कहाँ क्या हो गई, कम हो गई, तो फ्रीक्वेंसी कम हो गई तो फ्रीक्वेंसी को बढ़ाने के लिए या तो बी बढ़ा दो, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा दो, अगर आप मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा देंगे तब भी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, या क्या कर दो जो रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर था उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा दो या उसकी फ्रीक्वेंसी कम कर दो, कम हो रही है तो कि एम ज्यादा हो रहा है तो फ्रीक्वेंसी कम हो रही है, तो फ्रीक्वेंसी कम करने के लिए मैं उल्टा बोल गया था, या तो बी को कम कर दीजिए आप या रेडियो फ्रीक्वेंसी जनरेटर की फ्रीक्वेंसी कम कर दीजिए इससे मिसमैच करने के लिए। तो इस तरह के जब मैच किए जाते हैं या तो मैग्नेटिक फील्ड वेरिएशन से या फ्रीक्वेंसी वेरिएशन से, तो वो क्या कहलाते हैं, सिंक्रोनाइजेशन कहलाता है।
और वो सिंक्रोटोन्स बन जाते हैं, सबको सिंक्रोटोन, सिंक्रो साइक्लोटोन, सिंक्रो इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करने के इलेक्ट्रॉन सिंक्रोटोन इस तरह के, क्योंकि आप सिंक्रोनाइजेशन करते हो उसमें। हाई एनर्जी पार्टिकल्स अगर आपको अचीव करने हैं तो आपको फ्रिक्वेंसी को मैच करवाना है, तो आप सिंक्रोनाइजेशन करते हैं, तब वो सिंक्रोटोन्स बनते हैं। तो दो सिंक्रोटोन्स आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस इन दिस लेक्चर अबाउट द सिंक्रोटोन। फाइनली एनर्जी कितनी अचीव होगी आपकी इससे, साइक्लोट्रॉन से, अगर वो आर रेडियस का सर्कल है फाइनल, ये डीज थी, ये डीज थी, ये डी थी लेफ्ट और ये राइट डी थी, फाइनली इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, फाइनली इलेक्ट्रॉन बिल्कुल उसकी बाउंड्री से चिपक के यहाँ पर आएगा और यहाँ डिफ्लेक्टर से बाहर निकल जाएगा। तो जो डी की रेडियस होगी ऑलमोस्ट, वही इलेक्ट्रॉन की लास्ट रेडियस होगी सर्कुलर मोशन की। तो एंड इफ द रेडियस ऑफ द डी इज आर, या लास्ट सर्कुलर ऑर्बिट रेडियस इज आर, देन द फाइनल एनर्जी अचीव्ड विल बी क्यू स्क्वायर वी स्क्वायर आर स्क्वायर बाई 2m। ये प्रीवियस एक्सप्रेशन आप देख लीजिएगा, हाफ एम वी स्क्वायर से वी का एक्सप्रेशन, वी की वैल्यू रखते ही आ जाएगा। और इफ वी इसमें अगर हम एफ को इनकॉर्पोरेट करना चाहें तो ये आ जाएगा, ऊपर एफ का एक्सप्रेशन देख लीजिएगा एफ, तो ये फाइनल एनर्जी अचीव्ड आ जाएगी इफ आर इज द रेडियस, फाइनल रेडियस ऑफ द सर्कुलर मोशन ऑफ द चार्ज पार्टिकल, देन द फाइनल एनर्जी अचीव्ड इज दिस और दिस। एक बात और इसमें ऑब्जर्व करने की है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हम कांस्टेंट कर रहे हैं, फाइनल जो रेडियस है डी की रेडियस है वो भी कांस्टेंट है, एम वेरी कर सकता है, तो रिलेटिविस्टिक स्पीड पे एम वेरी कर सकता है, तो ई, सो ई इज प्रोपोर्शनल टू क्यू स्क्वायर बाई एम, तो क्यू स्क्वायर बाई एम के प्रोपोर्शनल आता है एनर्जी। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द लीनियर एक्सेलरेटर्स एंड द साइक्लिक एक्सेलरेटर, स्पेशली द साइक्लोटोन। तो मैं अपने लेक्चर को यहीं खत्म करता हूँ, अगर किसी की कोई क्वेरी है तो मुझसे पूछ सकते हैं, मैं अभी स्क्रीन शेयर हटा देता हूँ इसका। एनी क्वेरी स्टूडेंट्स, कोई क्वेरी है? एनी क्वेरी यू कैन आस्क, मन में कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं। ओके, डॉक्टर मृत्युंजय शर्मा सर इज वर्किंग इन द कैपेसिटी ऑफ एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स इन ए वेरी फेमस कॉलेज ऑफ उत्तराखंड, गवर्नमेंट पीजी कॉलेज ऋषिकेश, विच इज ए ऑटोनोमस कॉलेज एफिलेटेड टू श्रीदेव सुमन यूनिवर्सिटी। एंड डॉक्टर शर्मा हैज एक्सप्लेन्ड इन ए सिस्टमेटिक एंड वेरी ब्यूटिफुल मैनर लीनियर एक्सीलेटर एंड साइक्लिक एक्सीलेटर। ही हैज डिस्क्राइब द वर्क नेसेसिटी ऑफ दीज एक्सीलेटर, वाई दीज एक्सीलेटर्स आर रिक्वायर्ड, वट इज द नेसेसिटी ऑफ दीज एक्सीलेटर्स, एंड who invented these accelerator, and Dr. Sharma has explained the constructions, working and limitations, merits and demerits of these accelerators, and very beautifully he explained the mathematical treatment of these accelerator, mathematically he has explained these accelerator in a very beautiful manner, and he in his presentation he has used beautiful figures, diagrams, jiski wajah se लेक्चर जो है समझने में आसानी हो जाती है किसी भी लेक्चर को, और मुझे लगता है कि इससे बढ़िया बेहतर तरीके से एक्सेलेटर की को एक्सप्लेन नहीं कर सकता कोई भी, जो डॉक्टर शर्मा सर ने किया है। और इनमें कुछ रेफरेंसेज भी सर ने यूज किए थे, इफ एनी स्टूडेंट चाहता है कि कोई इनके बारे में और डिटेल में जाना कि किस तरह से इनका इन पर रिसर्च हुई, इनका इन्वेंशन हुआ, इनका डेवलपमेंट हुआ है, तो दे कैन यूज दो रेफरेंसेज। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर मृत्युंजय शर्मा सर फॉर योर नाइस ब्यूटीफुल प्रेजेंटेशन फॉर आवर स्टूडेंट्स, एंड हमें उम्मीद है कि ये लेक्चर, इस सीरीज का जो दूसरे दिन लेक्चर था लीनियर एक्सीलेटर और साइक्लोट्रॉन पर, ये स्टूडेंट के लिए वेरी बेनिफिशियल और यूजफुल ये साबित होगा। एंड थैंक यू मृत्युंजय शर्मा सर फॉर गिविंग योर वैल्यूबल टाइम फॉर दिस सीरीज। थैंक यू सर फॉर यू, थैंक यू सर। And tomorrow we will meet at the same time, the same Google Meet platform with the same link. Thank you. Thank you very much, sir. Thank you, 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 sir.